एक छोटा सा इंस्ट्रक्शन है कि इस क्लिप को देखने के लिए कोशिश करना कि आप लोग हेडफोन यूज ना करें। बस सिंपल सा गेम है। क्या करना है, साउंड प्रोड्यूस करनी है जैसा दिल करे वैसी। इंसानों की चाहते हो, जानवरों की चाहते हो, जो साउंड तुम लोग प्रोड्यूस कर सकते हो वो प्रोड्यूस करनी है और इसको बुझाना है। ठीक है, सुनो एक और बार हेलो बोलो, अब की बार बुझ जाएगी। बोलो हेलो। उसको सुनाई नहीं दे रहा, एक और बार बस। चलो ठीक है भाई, चलो बस दीवारें गिर जाएंगी। ठीक है, थूकना नहीं है इसमें। एक शो देखा था, उसमें वो टैलेंट दिखाते हैं कि थूक के कैंडल बुझाते हैं, वैसे नहीं कर